घुटनों में से कट-कट की आवाज़ें आना, घुटनों के अंदर दर्द रहना, घुटनों के अंदर लुब्रिकेंट का कम हो जाना और उसकी वजह से घुटनों के अंदर गैप आ जाना, घुटनों के ऊपर सूजन रहना जिसकी वजह से कार्टिलेज का डैमेज होना। लोगों को लगता है कि घुटनों से जुड़ी जितनी भी तरह की प्रॉब्लम है वो उम्र बढ़ने के साथ-साथ आती है, लेकिन आप यहाँ पे गलत हो। अगर आपकी बॉडी के अंदर विटामिन्स की कमी है, अगर आपको कोई भी तरह का हेल्थ इश्यू है, तो उसकी वजह से आपके घुटने बहुत ही जल्दी डैमेज हो सकते हैं। जैसे कि अगर आपकी बॉडी के अंदर विटामिन डी की कमी होना, कैल्शियम की कमी, शरीर के अंदर यूरिक एसिड का बढ़ जाना, घुटनों में कोई भी तरह का इन्फेक्शन होना, गठिया मीन्स अर्थराइटिस, थायराइड, डायबिटीज, दिल के वाल्व में ब्लॉकेज हो जाना, किडनी से जुड़ी कोई भी तरह की प्रॉब्लम या फिर कैंसर का लास्ट स्टेज होना, इनमें से कोई भी रीजन हो सकती है आपके घुटनों का जल्दी खराब होने का। अक्सर घुटनों का दर्द जब भी स्टार्ट होता है तो लोग उसको अवॉइड करते हैं, ये सोच के कि घुटनों का दर्द अपने आप ठीक हो जाएगा। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो घुटनों का दर्द शुरू होते ही वो पेन किलर खाते और उसको अवॉइड करते हैं, लेकिन एक छोटी सी गलती आपको ऑपरेशन तक लेके जा सकती है। तो अगर आप चाहते हो कि आपके घुटने कभी खराब ना हो या फिर आपको कभी ऑपरेशन करवाना ना पड़े, तो जब भी आपको घुटनों का दर्द स्टार्ट होता है तो इन रेमेडी को जरूर ट्राई करें। इनको कंटिन्यू फॉलो करने से आपके घुटनों का जो दर्द था, अगर आपके घुटनों में यूरिक एसिड बढ़ा था, अगर आपके घुटनों में गैप आ चुका है, लुब्रिकेंट की कमी है या फिर घुटनों के अंदर सूजन रहती है, तो इन सभी तरह की प्रॉब्लम्स को खत्म करने का काम करेगी और साथ ही आपके घुटने के मसल्स को ताकत देगी। आपके घुटनों की जो नाड़ियां होगी उसको ताकत देने का काम करेगी। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा ऐसी दो टिप जिसको आप अपनाते हो तो आप घुटनों से जुड़ी सभी तरह की प्रॉब्लम से बच सकते हो। पहली टिप है जिसमें आपको जरूरत पड़ेगी एक ऑयल की, जिसका नाम है बलादी तेल। बलादी तेल को तैयार किया जाता है बला में से। एक ताकत देने वाला ऑयल है। अगर आपको कोई भी तरह का अर्थराइटिस, कोई भी तरह का जॉइंट्स पेन या फिर आपको कोई भी तरह की वेन्स दब रही है, अगर आप चाहते हो कि आपकी नाड़ियों को ताकत मिले, तो आप सभी प्रॉब्लम्स के अंदर इस बलादी ऑयल का यूज कर सकते हो। आपको इसको डेली रात को सोने से पहले थोड़ा सा लेना है ऑयल और ऑयल को हल्का गुनगुना कर ले और गुनगुने ऑयल को अपने घुटनों के ऊपर अच्छी तरह से मालिश करें। मालिश करने के बाद आपको कपड़े से अपने घुटनों को फोल्ड कर देना है, जिसकी वजह से जो ऑयल होगा उसकी जो गर्मी है वो आपको घुटनों को अच्छी तरह से मिल पाए। इस ऑयल को अप्लाई करने से जो आपका घुटनों का दर्द था उसको तो ये खत्म करेगा ही, लेकिन जो घुटनों के अंदर स्वेलिंग थी उसको ये खत्म करेगा। आपके घुटनों की हड्डियों को, नाड़ियों को, मांसपेशियों को ताकत देने का काम करेगा। आप इस ऑयल को कोई भी तरह के दर्द के ऊपर यूज कर सकते हो, ये हमारे नाड़ियों को ताकत देने का काम करता है। अब बात करते हैं हमारे दूसरे टिप की। आपको पता ही होगा कि घुटने खराब होने का जो मेन कारण होता है वो होता है वहां पे सूजन रहना। सूजन की वजह से हमारे घुटने घिसना शुरू हो जाते हैं, घुटनों के अंदर से कटकट की आवाजें आती है और सूजन रहने की वजह से जो हमारे घुटने होते हैं उसके अंदर दर्द बना रहता है। तो आयुर्वेद के अंदर सूजन को खत्म करने के लिए, सूजन को कम करने के लिए जो सबसे बेस्ट औषधि वो है गार्लिक मीन्स लहसुन एंड शहद मीन्स हनी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लेना है गार्लिक और गार्लिक के छिलके को आपको निकाल लेना है। उसके बाद आप चाहो तो इस गार्लिक को अक्खा भी यूज कर सकते हो या फिर गार्लिक को छोटे छोटे टुकड़े करके भी आप यूज कर सकते हो। उसके बाद आपको लेना है ग्लास का बाउल। बाउल के अंदर आपको डालना है गार्लिक, उसके अंदर आपको डालना है शुद्ध शहद। एक बात का ध्यान रखें कि आप यहाँ पे शुद्ध शहद का यूज करोगे तो भी आपको अच्छी तरह से फायदे मिलेंगे। अगर आप सोकोल्ड शहद का यूज करोगे तो आपको उतने ज्यादा फायदा नहीं मिलेंगे। शहद आपको इस बाउल के अंदर इतना ऐड करना कि जो गार्लिक था वो पूरी तरह से भीग जाए और आप इन दोनों को मिक्स करने के बाद 10 दिन तक छोड़ देना है। 10 दिन के बाद आप नोटिस करोगे जो गार्लिक था वो पूरी तरह से फर्मेट हो जाएगा और जो शहद बहुत ही ज्यादा थिक था वो पूरा लिक्विड पानी की तरह हो जाएगा। मीन्स जो आपकी रेमेडी, मीन्स जो आपकी मेडिसिन है वो तैयार हो चुकी है। आपको इस मेडिसिन को सुबह शाम 2 बार लेना है। मीन्स मॉर्निंग ब्रेकफास्ट से 1 घंटे पहले और डिनर के 1 घंटे पहले। आप 1 चम्मच भर के ले ली इस रेमेडी को, उसको मुंह में रख के अच्छी तरह से चबा ले और ऊपर से गुनगुना पानी पी ले। अगर आप लगातार इस रेमेडी को करते हो तो 2 से 3 दिन के अंदर ही आप नोटिस करोगे आपके जो घुटनों के अंदर से कटकट की आवाजें आती थी, जो घुटनों का दर्द था वो काफी हद तक खत्म हो जाएगा। गाली का काम होता है हमारी बॉडी के अंदर जो वात है उसको बैलेंस करने का। अगर आपकी बॉडी के अंदर कोई भी तरह के दर्द है, अगर कोई साइटिका का दर्द है, फ्रोजन शोल्डर है, बैक पेन है, नी पेन है, तो उसके अंदर गार्लिक बहुत ही अच्छे से काम करता है। साथ ही गार्लिक एंड शहद के अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती है,
तो आपकी बॉडी के अंदर या फिर बॉडी के बाहर अगर आपको कहीं भी सूजन है तो इस सूजन को कम करने का काम करता है। और साथ ही इन दोनों का कॉम्बिनेशन इतना ज्यादा कारगर है कि आपकी मांसपेशी को, आपकी नाड़ी को ताकत देने का काम करता है। अगर आप इन दोनों प्रयोग को अच्छी तरह से फॉलो करते हो तो आपके घुटने हमेशा स्वस्थ बने रहेंगे। साथ ही आपको घुटनों से जुड़ी कोई भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके अलावा आपको जब भी घुटनों का दर्द स्टार्ट होता है तो आपको अपने डाइट के ऊपर भी ध्यान देना पड़ेगा। फर्मेंटेड फूड, फ्रिज में रखी हुई चीजें, मैदे वाली चीजें, पैकेट वाले फूड, पिकल्स, पापड़, इन सभी को आपको अवॉइड करना पड़ेगा। क्योंकि कोई भी तरह के रोग के अंदर मेडिसिन से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका डाइट। अगर आप अच्छी तरह से डाइट को फॉलो नहीं करोगे तो आपकी जो प्रॉब्लम थी वो कभी खत्म नहीं हो सकती। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ जरूर शेयर करें, जिसकी वजह से वीडियो किसी ना किसी के लिए हेल्पफुल हो सके। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।